ये टेक्नो का मोबाइल है, इसे अपन चेक करते हैं क्या प्रॉब्लम है। ये है टेक्नो का आपको दिखाई दे रहा होगा, ये KG5 है ये, ठीक है। इसमें अपन चालू करते हैं, क्या समस्या है वो देखते हैं। देखो ये नाटक कर रहा है, ये ये इसकी समस्या क्या है। अपन ने फोल्डर भी चेंज करके देख लिया, लेकिन वो सही नहीं हो रहा, ये समस्या है। इसका क्या है, कनेक्टर में यहाँ तक है, ये कनेक्टर ख़राब है, ये वाला डिस्प्ले कनेक्टर, ये नाटक कर रहा है। ये देखिए, अपन अब इसका है ना कनेक्टर चेंज करेंगे, ठीक है। ये कनेक्टर मैंने निकाल के रख लिया पहले ही, ये देखिए कनेक्टर चेंज करेंगे अपन अब इसका। सेफ्टी के लिए अपन ये रख लेंगे। आपको दिखाई दे रहा, तो निकाल के फिर बताता हूँ मैं आपको। इस पे भी अपन है ना टेस्ट लगा के रख लेंगे साफ जगह पे। तो इसको साफ करके फिर मैं आपको बताता हूँ। ये मेरी बेस्ट सर्विस की SMD है, इसमें 480 पे चलाता हूँ। थोड़ी सी इस पर PPD लगा लेते हैं, इसकी बॉलें बना लेंगे अच्छे से, और फिर आपको कंप्लीट करके फिर मैं आपको बताता हूँ बॉलें बना के।
ठंडा कर लीजिए, इसको बताता हूँ मैं आपको साफ करके। देखिए बिल्कुल क्लीन साफ हो गया, ये मैं आपको बताता हूँ। इसकी बॉलें भी बन गई हैं। एक भी प्रिंट मतलब गड़बड़ नहीं हुई। क्या डायरेक्ट मोबाइल से ही बना रहा हूँ मैं। क्या है, हाथ हिल रहा है बार बार, ये देखिए पूरी कंप्लीट है। अपन अब इसमें डालते हैं बिल्कुल हल्की हल्की, बिल्कुल पेस्ट की तरह। अपन थोड़ी थोड़ी सी इसको पीपीडी लगा लेंगे, बिल्कुल हल्की मामूली सी। ये अच्छे से गर्म हो गया है। अपन अब है ना इसको कनेक्टर लगाएंगे इस पर। ये देखिए बिल्कुल हल्के हाथ से इसको अपन दबा देंगे, दबा के और फिर छोड़ देंगे हाथ। एसएमडी हटा लेंगे अपना। थोड़ी देर इसको ठंडा होने देते हैं, ये टाइट हो जाएगा तो आपको बताते हैं। ये देखिए आपको बताते हैं, फिर मोबाइल चालू करके दिखाते हैं।
ढक लें जरा अपन इसको हवा में कूलर की। इसको साफ करके फिर बताता हूँ क्लीन करके कितना परफेक्ट लगा हुआ है। और फिर अपन इसको है ना फोल्डर भी चेक करेंगे इसको लगा के। देखिए ये मोबाइल हिल रहा है, बिल्कुल परफेक्ट लगा ये देखिए। ये अपन इसको फोल्डर लगा के चेक करते हैं। ये मोबाइल रहा, कनेक्टर को भी अपन इसको साफ कर लेते हैं फोल्डर के। और फिर इसको चालू करते हैं। ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट तरीके से आ गया है, बिल्कुल नहीं मिल रहा। ये देखिए बिल्कुल कुछ भी नहीं हो रहा। ये बेहतरीन तरीके से कनेक्टर लग गया, बिल्कुल परफेक्ट। अपन इसको अब चला के और देख लेते हैं। ये है KG5, ये साउंड भी आ रहा है। ये इसमें हेडफोन की शिकायत भी थी, वो भी हट गई इसमें। और वो नहीं हटती ना, फिर अपन PCB चेंज करके देखते हैं हेडफोन वाली शिकायत। ये देखिए बिल्कुल परफेक्ट तरीके से लग गया, बिल्कुल डन है। इसकी अपन ये देखते हैं, कंफर्म करा देता हूँ मैं आपको एक बार कौन सा मॉडल है जी। ये देखो बिल्कुल कितना शानदार चल रहा है। दो टेक्नो KG5P है जी, ये इसका मॉडल। ठीक है, डन।